अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद जुनैद और आप देख रहे हैं वर्ल्ड्स रिकॉर्ड्स। उम्मीद करता हूं सब दोस्त खैरियत से होंगे। ये आप दोस्तों की ये गाड़ी लेकर आया हूं शराट, जो 1986 मॉडल है। ये आप इसकी कंडीशन देख ले, ये अंदर बाहर से शावर है, टोटल गाड़ी शावर है। ये आप बैक से भी इसकी कंडीशन चेक कर लें। ये इसकी बैक से कंडीशन है। 1986 मॉडल की शराट है, डाई हार्स और शराट पूरे कंपनी की ये गाड़ी है। और ये आप चेक करें, ये इसकी बैक से कंडीशन है और आप इसकी कंडीशन चेक कर लें। ये थोड़ी सी यहाँ से यानी कि टचिंग होने वाली है। एक इसका जो ड्राइवर साइड का अगला मरवाड़ है, उधर थोड़ी सी पटीन लग के टचिंग होने वाली है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आप चेक करें। यहाँ थोड़ी सी पटीन वगैरह लग के यहाँ से थोड़ी सी टचिंग होने वाली है गाड़ी की। और बाकी गाड़ी की जो कंडीशन है वो आपके सामने है। अलाई व्हील इस गाड़ी को लगे हुए हैं। अंदर बाहर से शावर है, कराची का नंबर है गाड़ी का। और या बैक से भी कंडीशन चेक कर लें। गाड़ी की कंडीशन अपने मॉडल के हिसाब से बहुत अच्छी कंडीशन है। थोड़ा सा इसका मैकेनिकल काम होने वाला है। इंजन भी ठीक है और बॉडी भी इसकी माशाल्लाह ठीक है। और इसकी हम कीमत की बात करें तो ये बहुत ही मुनासिब कीमत में आपको मिलने वाली है गाड़ी। आप इसे चेक कर लें। गाड़ी की बॉडी बहुत प्यारी है, साफ़ सुथरी है। और आप चेक कर सकते हैं कि गाड़ी की कंडीशन अच्छी है। ये आप डैशबोर्ड की कंडीशन भी देख लें। डैशबोर्ड भी साफ़ सुथरी कंडीशन का है, सीटें भी साफ़ सुथरी कंडीशन की हैं। कोई पोशिश वगैरह ख़राब नहीं है सीटों की। ये आप चेक करें। ये इसकी बैक सीटों की कंडीशन है। और ये आप देख लें, ये इसकी डैशबोर्ड की कंडीशन है। लेफ़्ट साइड से नज़र मार लें आप। और ये आप इसके इंजन की कंडीशन भी चेक कर सकते हैं कि ये इसकी इंजन की कंडीशन है। और इंजन इसके अंदर जो है वो जेन्युइन पेट्रोल है। जर्मन 1000 सीसी इसका खुद का पेट्रोल इंजन है। और आप ये चेक कर सकते हैं इंजन की कंडीशन। ये जो इंजन है, ये आपको नज़र आ रहा होगा, इसका जर्मन पेट्रोल शरार का पेट्रोल जर्मन इंजन है। और इसके इंजन की हम कंडीशन की बात करें तो इसके जो इंजन की कंडीशन है वो सर्व स्टार्ट है और वर्किंग हालत में है। और इसकी जो कंडीशन है वो तकरीबन 100 में से 90% इंजन की कंडीशन ओके है। जो गियर है वो 100 में से 100% ओके है। बैटरी साथ 0 मीटर आपको मिलेगी। और ये गाड़ी की जो लोकेशन है वो है कराची। किसी भी दोस्त को ये गाड़ी चाहिए हो तो कराची की लोकेशन है इस गाड़ी की। और कुरंगी कराची में ये गाड़ी खड़ी है, कुरंगी नंबर 6 में। किसी भी दोस्त को चाहिए हो तो मैं नंबर भी आपको शेयर कर देता हूँ, आप रब्ता कर सकते हैं। नंबर आप नोट कर लें, 0312 23 25 590। ये ओनर का नंबर है जिसके पास ये गाड़ी मौजूद है। आप दोस्त कहीं से भी आप इनसे रब्ता करना चाहते हैं तो रब्ता कर सकते हैं। गाड़ी की जो डिमांड है वो 1,60,000 रुपये है। और जो फाइनल आपको ये गाड़ी मिल जाएगी 1,40,000 रुपये में, यस नो में। और किसी भी दोस्त को चाहिए हो तो इसी नंबर पे रब्ता आप कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।